दोस्तों नमस्कार, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो है मिनी टावर है, जो कि इसमें 6 इंची का जो है 5.25 इंची का बूफर लगा है। और दोस्तों इसमें जो है 2 ट्यूटर लगा है। इसमें अभी ये नया है, एक तरीके से ज़्यादा पुराना नहीं है, बट दोस्तों इसमें एक फॉल्ट आ रहा है। इसको आज मैं सही करके आप लोग को दिखाऊँगा। अब आप लोग अगर दोस्तों इस वीडियो पर नए हैं तो इसको लाइक करना और सब्सक्राइब करना, कमेंट करना दोस्तों। अब हम इसको पावर देते हैं। देखिए दोस्तों, मैं इसमें पावर देता हूं, जो कि देखिए दोस्तों ऑन हो गया और ये चल भी रहा है। इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, आप लोग सुन रहे होंगे, इसके बूफर में से हमिंग आ रही है और वो भी काफ़ी तगड़ी हमिंग आ रही है, जो कि सुनाई दे रहा होगा आप लोगों को। देखिए दोस्तों, इसको मैंने फुल कर दिया है, बट ये बराबर एकदम प्रॉपर तरीके से सुनाई दे रहा है। और ये हमिंग और जो है इसमें पट पट की आवाज़ आ रही है, जो बेस चल रहा है। तो दोस्तों ये क्यों आता है और क्या प्रॉब्लम है, इसको अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। जो कि आप लोग, मैं इसको इसका बैक साइड दिखाता हूं। और देखिए दोस्तों, इधर कुछ ज़्यादा ही सुनाई दे रहा है। तो दोस्तों अभी हम इसको खोलेंगे और इसके बाद इसको सही करेंगे। तो दोस्तों इसको आसानी से हम निकाल लेते हैं। देखिए अभी आप लोगों को देखिए दोस्तों, आवाज़ आ रही है इसमें से, इसके अंदर से। तो दोस्तों इसको अब सही करेंगे। देखिए दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं आप लोग को दिखाता हूं। क्योंकि दोस्तों इसमें जो इसका सबवूफर की आईसी है, इसकी आईसी की प्रॉब्लम है। क्योंकि ये सबवूफर की आईसी जो है ये डैमेज हो रही है, इसके कारण से इसमें आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों इसको अभी हम चेंज करते हैं और उसके बाद दिखाते हैं दोस्तों आप लोगों को। इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर देते हैं, क्योंकि दोस्तों थोड़ा सेट बड़ा होता है तो थोड़ा दिक्कत करता है। और दोस्तों अभी हम इसको बोर्ड को खोलते हैं और बोर्ड खोलने के बाद फिर मैं इसका बूफर की आईसी जो है ज़्यादा हीट हो रही है, जो कि आप लोग को दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये वाली बूफर की आईसी है, ये वाली इधर वाली। तो दोस्तों ये ज़्यादा गर्म हो रही है, तो इसके कारण से दिक्कत आ रहा है और कई दफ़ा इसमें दिक्कत आ जाती है दोस्तों। तो ये अभी हम चेंज करेंगे। और दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये वाली आईसी लगाऊंगा सबवूफर की, जो है D2030A। तो दोस्तों अभी हम पहले इसको खोलते हैं। देखिए दोस्तों, बोर्ड की मैंने आईसी निकाल दिया है, जो कि आईसी वाली है, जो आप लोग देख सकते हैं। ये आईसी जो है दोस्तों ख़राब है और ये इसी की वजह से इसमें जो है इसके ब्रेक हो रही है आईसी। इसीलिए इसमें साउंड में जो है, इसमें बूफर में जो है बड़बड़ा की आवाज़ आती है और बूफर भी सही तरीके से नहीं चल रहा है। तो दोस्तों आईसी मैंने निकाल दिया है। अब मैं इसमें दूसरी आईसी लगाता हूँ, जो कि ये वाली आईसी है दोस्तों, ये वाली। और इसको लगाता हूँ, उसके बाद फिर मैं आप लोग को दिखाता हूँ दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसमें मैंने आईसी को कस दिया है। अब इसको हम सोल्डिंग कर देते हैं आयरन की मदद से। देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें सोल्डिंग कर देना है और इसको हम सोल्डिंग, देखिए दोस्तों मैंने इसको सोल्डिंग भी कर दिया। अब इसको जो है हम आसानी से इस तरीके से इसको हिट करते हैं। देखिए दोस्तों, इसको इस तरीके से हम हिट कर लेते हैं। दोस्तों देखिए, मैंने इसको बाकायदा जो है टाइट कर दिया, बैग टाइट कर दिया। और अब हम इसको दोबारा से चलाते हैं और उसके बाद फिर देखते हैं दोस्तों, ऑन करते हैं। देखिए दोस्तों, ऑन कर दिया। और अब देखिए दोस्तों, ये उस भी, अब देखिए दोस्तों इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। जो पहले साउंड आ रहा था कि जो है पटपट की आवाज़ आ रही थी और ज़्यादा, मतलब एक तरीके से जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था कि जो है चल रहा है तो साउंड अलग से क्या आ रहा है, कि जो है पट पट की आवाज़ आती थी, भड़भड़ाता था एक तरीके से, जिसको कहते हैं। और अब देखिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और फ्यूज कर दिया हूँ और कुछ भी आप लोगों को सुनाई नहीं दे रहा होगा अलग से। अब हम इसको चालू करेंगे और जो है USB लगाते हैं दोबारा से एक बार निकाल के। देखिए अब एकदम ओके हो गया दोस्तों। और देखिए
इस तरीके से आप लोग सही कर सकते हैं वीडियो देखकर। और दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग के लिए मैं इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद दोस्तों।